السلام عليكم ورحمة الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال أو كما قال صلى الله عليه وسلم. برادران اسلام اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین پر چلنے کے لیے بندوں کو جو احکام دیے ہیں جو اعمال عطا فرمائے ہیں ان کا تعلق انسان کے اندر تین چیزوں سے ہے. کچھ اعمال وہ ہیں جو انسان کے دل سے متعلق ہیں اور کچھ اعمال وہ ہیں جو انسان کی زبان سے متعلق ہیں اور کچھ اعمال وہ ہیں جو انسان کے پورے جسم سے متعلق ہیں. اعمال کا تعلق انسان کے اندر ان تین قسموں سے ہوتا ہے، دل سے متعلق اور زبان سے متعلق اور جوارح کہتے ہیں ہاتھ پاؤں پورا جسم پوری باڈی کو، جوارح سے متعلق. پھر یہ جو احکام ہیں ان تینوں چیزوں سے انسان کے دو قسم کے ہیں، انجام دیے جانے والے کام اور ان سے ان کاموں کو انجام نہیں دینے کا حکم. کچھ کام ایسے ہیں کہ زبان سے کرنے ہیں، کچھ ایسے ہیں کہ وہی زبان سے نہیں کرنے ہیں، کچھ کام ایسے ہیں کہ دل سے کرنے ہیں، کچھ وہی ہیں جو دل سے نہیں کرنے ہیں، کچھ کام ایسے ہیں جو انسان کو اپنے جسم سے انجام دینے ہیں اور کچھ وہ ہیں جو انجام نہیں دینے ہیں. جو انجام نہیں دینے ہیں ان کو منہیات کہتے ہیں، ان کو منکرات بھی کہتے ہیں. یہ اصل ہے ان کو پہچاننا. اسلام کی بنیاد زیادہ تر ان کاموں کو نہیں کرنے سے ہے جن کو منع کیا گیا ہے. جن کو انجام دینا ہے، جن کو کرنا ہے، وہ بہت تھوڑے ہیں، یعنی کام زیادہ نہیں لگایا گیا اس میں. جن سے بچنا ہے اس کی ہمیں ضرورت نہیں پڑتی، اس سے بچنے میں پریشانی نہیں ہے کچھ، اور اس کو کرنے میں نقصان ہے، اس وجہ سے ان سے بچ جانا ہے. گزشتہ جمعہ جیسے آپ سے عرض کیا گیا تھا کہ تقوی میں جو بات ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اللہ سے، اللہ کی نافرمانی سے، اللہ کی مخالفت سے بچنا ہے. تقوی کے دو معنی آتے ہیں، ایک ڈرنا اور ایک بچنا. تو دونوں معنی یوں جمع ہوتے ہیں کہ اللہ سے ڈر کر اللہ کی نافرمانی سے، ان کی مخالفت سے بچنا. کیونکہ ان سے بچنے کی بنیاد ان سے ڈر ہی ہے یا ان سے محبت ہے، تو اللہ سے ڈر کر، اللہ کے عذاب سے ڈر کر، اللہ کی مخالفت سے بچنے کا نام تقویٰ ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتق المحارم تکن اعبد الناس، تم بچو حراموں سے عابد بن جاؤ گے، اور عابد ہی نہیں بلکہ بڑے عابد ہو جاؤ گے. اعبد الناس سب سے زیادہ عبادت کرنے والا. تو اس لیے ہم مسلمانوں کو یہ بات بہت جاننے کی ہے اہمیت کے ساتھ میں کہ بھئی وہ اصل وہ چیزیں جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں وہ کیا ہیں، جن کو ہم گناہ کہتے ہیں. لیکن گناہوں کی ایک بہت ہی محدود فہرست ہمارے ذہنوں میں ہوتی ہے، حالانکہ اس میں اور بہت سی تفصیلات بھی ہیں جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ ہے اور ہم کر رہے ہوتے ہیں. تو جن چیزوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہا سے منع کیا سے ہے، وہ چیزیں وہ ہیں. جیسے ایک حدیث میں نے آج آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتوں کا ذکر فرمایا ہے. ایک بات کے بارے میں فرمایا کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن قیل و قال، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیل اور قال سے منع کیا. قیلہ کے معنی
ये बात कही जा रही है। काला के माने उसने ये बात कही, फला ने ये बात कही और फला ने उसके जवाब में ये बात कही, फला के बारे में ये बात कही, उसने ये कहा, उसने ये कहा, उसके बारे में ये कहा गया और उसने ये कहा, ये मना किया गया इसे। ये क्या चीज है भाई? ये बड़ी अहम चीज है और बहुत बड़ा जुर्म है ये ऐसा करना, तभी तो मना है। जिसको नहा कहा जाता है उसको मना किया गया है। तबसरे करना, डिस्कस करना, उसने ऐसा कहा, उसने ऐसा कहा, ये क्या है? दुनिया के एतबार से तुम्हें इसके क्या फायदा हुआ? आखिरत के एतबार से इसमें क्या फायदा हुआ? सुबह से शाम तक हर टेबल पे, आने वाला हर मीटिंग में, हर विजिट में जो असल काम हम करते हैं ज्यादा, वो यही करते हैं। इससे दिलों में जुल्मत आती है, इससे ऐसे बड़े बड़े गुनाह होते हैं कि आदमी का तसव्वुर भी नहीं करता आदमी के ऐसा होना चाहिए, ऐसा मैं करूंगा। अगर उसको पता चले कि ये तूने ऐसा किया कि ये शराब पीने से भी बड़ा तूने कर दिया है, तो करता वो बंदा, रिश्वत खाने से भी बड़ा हो गया ये काम, तो करता वो बंदा। ऐसे काम हो जाते हैं। कील और काल, तबसरे करना, डिस्कस करना, ये किसी चीज में भी सही नहीं है, हत्ता कि दीन के मामले में भी सही नहीं है। हम तो बस वैसे ही डिस्कस कर रहे हैं कि जो मेरी मालूमात है मैं उसमें शेयर कर रहा हूं, वो जो उसकी मालूमात है वो उसमें, न इसको पूरी मालूमात है न उसको पूरी मालूमात है, तो वह ऐसा डिस्कशन कहां से सही हो सकता है? एक है दीनी बात का मुजाकरा करना और एक है नसीहत करना और एक है जो बातें याद है उनको एक दूसरे को सुनाना, तालीम और ताल्लुम, वो अलग चीज है। और एक ही है कि वैसे बराए तबसरा चल रहा है, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, उसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, ये बात यूं कही गई है, वो बात फलां के बारे में ये बात हो रही है, फलाने फलां के, सुना आपने, देखा आपने, आज की आपने न्यूज नहीं सुनी, आज का आपने अखबार नहीं सुना। अभी कभी ये सियासत में भी चलता रहता है, पॉलिटिक्स में ये चलता है, ये चलता है किसमें? घरेलू खानदानी ताल्लुकात में, शादी ब्याह के मामलात में चलता है, शादियां खुदा ना खास्ता टूट गई उसमें चलता है, जहां नहीं जुड़ना चाह रहा था वहां जुड़ गई उसमें चलता है, लड़के ने किसी लड़की को पसंद करके शादी कर ली वहां चलता है, वहां तो बहुत चलता है, चलता ही रहता है, वो तो चलता ही रहता है, खत्म ही नहीं होता वो। हम खुद अंदाजा कर सकते हैं कि ये कितना हमारे पास फैला हुआ मर्ज है ये, और ये ममनुआत में से है, मना है इस पे। अल्लाह के जिक्र से और दीन की बात करने से और कुरान पाक की तिलावत से और तस्बीह से और आखिरत की फिक्र से आदमी को इतनी फुर्सत ही नहीं मिलनी चाहिए कि वो ऐसी चीजों में लगाए अपने आप को, जिस काम से ना दुनिया का कोई फायदा ना दीन का कोई फायदा। हम मुल्कों पे तबसरा करते हैं, अगर हमने तबसरा कर दिया तो वो मुल्क वाले आपकी तबसरे को मान लेंगे? आपसे पूछा उन्होंने कि भाई आपकी क्या राय है, जो अमल करना चाह रहे हैं, हम फलां को वोट दें ना दें, फलां जीते फलां हारे, ये हमारी पॉलिटिक्स है, ये हमारी सियासत है, ये ऐसा हो रहा हो ऐसा, कुछ नहीं, खामखा की बात है। फिर इसमें गीबतें, फिर इसमें तोहमतें, फिर इसमें किज़्ब झूठ, फिर इसके अंदर जो है यानी वो चीजें सब, ये वजह उसकी ये है कि ये बहुत ये दरवाजा है, ये गेट है, ये बहुत से गुनाह कबीरा का गेट है ये, और लायानी तो होती है, लायानी फजूल बात जिसका कोई काम नहीं। तो देखो हमारे कभी ध्यान भी नहीं जाता कि आखिर जो नहीं करने के काम है वो क्या है। दीनदारी जो है मेरे दोस्तों भाइयों बड़ी अहम इस माना कर होती है कि कोई हमारे अमल से अल्लाह तबारक व तआला नाराज ना हो, दीनदारी की बुनियाद ये है, कोई उनको बुरा न लगे, कोई बात हमारी उनको बुरी नहीं लगे।
तो इन चीजों से उनको बुरा लगता है, नाराज होते हैं, वो नहीं करना है हमें। करामे के दर वो हाजत है यानी बाशत लायानी, हर वो बात जिसमें फिर यानी बोलना पड़ता है आदमी को, वो तकरीबन लायानी का ही हिस्सा होता है। बोले एक बुजुर्ग तो कीलो काल से मना किया गया। हजरत राबिया बसरिया रहमतुल्लाही अलैहा, उनके पास वो बड़ी औलिया में से गुजरी हैं, साहेब करामत औलिया में से गुजरी हैं, बड़ी वलिया थी, बहुत साहेब हाल थी, मूड था उनका। तो अब जनाब वाला एक मरतबा कुछ लोग उनकी खिदमत में आए, लोग आया करते थे उनकी खिदमत में, दीवार के पीछे से उनसे नसीहतें लिया करते थे, जैसे बुजुर्गों के पास जाके नसीहत वगैरह ली जाती है, कलाम उनका सुना जाता है, ऐसे उनसे सीखा करते थे। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में से हैं, उनकी मुरीदीन में से हैं। और आपको पता ही कि हसन बसरी जो है ना, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुस्तफीदीन में से, शागिर्दों में से हैं। और दरअसल हजरत हसन बसरी जो है वो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा ताहिरा, उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के रबीब हैं, पलक रहे हैं उनके, उनके गोद में रहे हुए हैं। तो अंदाजा फरमा लीजिए। तो हसन बसरी बहुत अजीब वगरीब बुजुर्ग थे, सिलसिले ज्यादातर जाके उन्हीं के रास्ते से रूहानियत वाली लाइन उन्हें पाइप मिलती है। तो हजरत राबिया बसरिया के पास कुछ लोग आए और बड़े दीनदार लोग थे, मुत्तकी परहेजगार लोग थे, आपस में बातें करने लगे। दीवार के पीछे से वो देखने सुनने लगे कि ये क्या बातें कर, आए तो है मेरे से पूछने के, मेरे से इस्तीफादा करने के लिए, निस्बत हासिल करने के लिए, दीन सीखने के लिए, वो कर क्या रहे हैं। जो दीवार के पास कान लगा के देखा तो देखा वो लोग दुनिया की बुराई बयान कर रहे थे कि दुनिया ऐसी बेवफा है, दुनिया ऐसी खराब है, दुनिया ये है, दुनिया की मोहब्बत तबाही की जड़ है, इस किस्म की बातें कर रहे थे। उन्होंने फरमाया कि निकलो यहां से, जाओ भागो यहां से, आए बड़ा सीखने के लिए। कहने क्या हजरत साहबा, हम तो दुनिया की मजम्मत कर रहे थे। तो कहने लगे तुम्हें दोस्त के तज़किरे से इतनी फुर्सत कैसे मिली कि दुश्मन के तज़किरे में लग गए, तुम्हें अल्लाह के जिक्र से फुर्सत कैसे मिल गई, काम नहीं है तुमको कि अल्लाह अल्लाह करते याद करते, अल्लाह पाक को अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं। और फिर फरमाया कि जिस चीज की अहमियत दिल में होती है उसी की मजम्मत की जाती है। अजमत दिल में है बुराई की लाइन की चीज तो उसको डिस्कस करते हैं, नहीं तो नहीं करते। हकीर चीज को कौन बोलेगा, फलां जमात ने ऐसा किया, फलां जमात ने वैसा, कोई बोलता है। तो दुनिया की बुराई करना इसकी दलील है कि तुम्हारे दिल में दुनिया की मोहब्बत है, और दुनिया की मोहब्बत के साथ अल्लाह की मोहब्बत कहां जमती है। इसी वजह से मैंने शुरू में कह दिया आपसे कि वो साहेब हाल बुजुर्गों में से थे, एक उनका मकाम था जिस पर उन्होंने इसको भी गवारा नहीं किया, और ये बीमारी पकड़ी कि इनका इस पर बुराई से तबसरा करना भी इनके अंदर की बुराई को बता रहा है, और वो दुनिया की अजमत दिल में है, मोहब्बत तो नहीं लेकिन अजमत है, तो बड़ी चीज समझ रहे, काबिले तज़किरा चीज समझ रहे। और अल्लाह तबारक व तआला के याद करने के इतने टाइम को बजाय इसके कि अल्लाह का जिक्र करते, अल्लाह की फिक्र में होते, वो या दुनिया की हकी चीजों की जिक्र फिक्र में लगे हुए। सोचने वाले वहां तक सोचते हैं कि भाई हमें तो अल्लाह के जिक्र से फुर्सत नहीं। तो जो असल काम करने की, कुरान पाक की तिलावत है, जिक्र है, तस्बीहात है, दुरूद शरीफ है, इस्तिगफार है, तबलीग है, लोगों को आवाज़ नसीहत करना है, खैर की बात कहना है, दावत इलल खैर है, अमर बिल मारूफ है, नहीं अनिल मुनकर है, बहुत काम है जिससे अल्लाह खुश होते हैं जो करने के हैं। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कील और काल से मना फरमाया। इसीलिए दीन के मामले के अंदर भी अगर आपसे कोई पूछा जा रहा है और जानते हैं आप पूरी बात, तो भाई हमने उलमा से ये बात सुनी है, ये वो इस तरह की बात है, और बताने के लिए आप यानी कॉन्फिडेंस में है, एतमाद है। एक तो यह कि सुना हुआ होता है आदमी लेकिन बोल नहीं सकता, एक ये कि सुना हुआ भी है, उसको अच्छा हजम भी किया हुआ है, उसका इजहार भी कर सकता है, पूरी बात है वो, आधी बात नहीं है, क्योंकि आधी बात नकल करने में हमेशा गड़बड़ होती है, फितना होता है। आप बात करेंगे, आप नहीं करेंगे तो गड़बड़ होगी, इतना थोड़ी कहा था, ऐसा थोड़ी कहा था, तो फिर वो बात आ जाए मुदाकरे में तो ठीक है, नहीं तो नहीं जाना है हमसे।
ऐसी बातों में गीबत, ऐसी बातें गीबत से खाली नहीं होती, तोहमत से खाली नहीं होती, झूठ से खाली नहीं होती, फजूल से खाली नहीं होती, ऐसी बातों में ये सब शामिल रहता है। और ये सब गुनाह कबीरा है। गुनाह कबीरा का मतलब नमाज से माफ होने वाले नहीं है ये, वजू से माफ होने वाले नहीं है ये। इसके लिए बाज़ाब्ता तौबा ही करनी पड़ती है कि अल्लाह मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं माफी मांगता हूं। कील औकात जो है ये हम अच्छा समझते हैं इस बात को कि कहां कहां अप्लाई होता है, बहुत जगहों पर अप्लाई होता है हमारी जिंदगी में, दीन की लाइन में भी होता है, दुनिया की लाइन में भी होता है। वकसरत सवाल, और फिर आसल्लाह सल्लम ने इस बात से भी मना फरमाया है कि गैर जरूरी बातें पूछ पूछ के उलमा को दिख मत करो। बाद होता है कि भाई चलो पूछना है इनसे कुछ, आपको काम की चीज है। एक साहब एक बुजुर्ग के पास आए और कहने लगे हजरत मुआविया गलती पे थे कि हजरत अली गलती पे थे, हजरत मुआविया और हजरत अली की जंग में। उन्होंने फरमाया कि अगर कल कयामत में अल्लाह ताला तुझसे पूछे तो तू मेरा नाम ले दे, उससे पूछो मेरे को नहीं पता है। तेरू क्या काम है इससे भाई, तेरा ये मकाम ही नहीं है कि तू दोनों में जज करे, वो भी साहबी वो भी साहबी, उनकी भी इज्जत जरूरी है इनकी भी इज्जत जरूरी, उनकी भी दिल में मोहब्बत जरूरी है इनकी भी दिल में मोहब्बत जरूरी है, उनकी नफरत भी निफाक की अलामत है इनके साथ नफरत भी निफाक की अलामत है। हुज़ूर ने फरमाया कि सहाबा से बुग्ज वही रख सकता है जो मुनाफिक होता है। सहाबा में सारे सहाबा आ गए, हज़रत मुआविया भी आ गए, और सहाबा से मोहब्बत वही रखेगा जो पक्का मुखलिस मोमिन होगा। वो मोमिन हो ही नहीं सकता जो सहाबा में तकसीम करे मोहब्बत में और अजमत में, फजीलत में तकसीम होती है, दर्जे में दर्जे अलग अलग होते हैं, मर्तबे अलग अलग हैं। बकिया मोहब्बत सबसे रखनी होती है, अजमत सबसे रखनी होती है, तनकीद किसी पे जायज नहीं। अब हर आदमी को इतना हौसला कहाँ है कि हज़रत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की अजमत और मोहब्बत भी दिल में हो और यजीद जो उनका बेटा है उसके बाद उसके मुसलमानों का जिम्मेदार और अमीर बन जाने पर हजरत मुआविया के बारे में बदगुमानी भी न करे, इसका बैलेंस कौन करेगा, कैसे करेंगे? हर मतलब है इसमें बैलेंस की बात, लेकिन हर एक के बस में नहीं है, हर आदमी को इतना इल्म नहीं होता कि इस मामले में हजरत मुआविया कोई जिम्मेदार नहीं है। हजरत मुआविया ने कोई पूरा मुसलमानों का अमीर थोड़ी बना दिया था उसको कि तू अमीरुल मोमिनीन है हजरत अली के खिलाफ में या हसन के खिलाफ में, मुल्के शाम की गवर्नरी में अपनी जगह पे अपना काम संभालने को कहा था उसको, उसने जनाब वाला अपनी तरफ से कर लिया काम। हजरत मुआविया तो सहाबी है बहुत बड़े मरतबे, कातिबीन वही में से है, हुजूर की वही लिखने वाले जो स्पेशल खास सहाबा थे उसमें हजरत मुआविया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साले हैं, निस्बती बिरादर हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बहन भाई हैं। तो ताजिम में फर्क नहीं आने का है उनकी, तो इसलिए उन बुजुर्ग ने क्या फरमाया कि जब ऐसी बात हो यानी तुम इस चक्कर में क्यों पड़े, तुम्हारे को ये डिस्कस करने की जरूरत ही क्या है, अल्लाह ताला तुमसे ये नहीं पूछने वाला है कि वो दोनों में किससे क्या हुआ था, तुम तो तुमको जो हुक्म है वो है कि सबसे मोहब्बत करो सबसे ताजिम करो, बाकी अगर पूछे तो मेरा नाम ले देना। ये उनके बोलने का मतलब ये था कि ये तो उसे पूछा जाने वाला नहीं है, फजूल हरकत है। कसरत सवाल के अंदर ज्यादा मांगने की आदत भी बुजुर्गों ने बयान फरमाई है, जरा ये दे देना जरा वो दे देना जरा वो ला देना जरा ये ला देना। सामने वाला खिदमतगार अगर मुकर्रर है और वो खिदमत करके खुश होता है तो उससे बोलने में कोई हर्ज नहीं है। अगर मुतय्यन है नौकरी के तौर पर जैसे खिदमत के लिए आदमी रख लेते हैं तब तो वो तो है ही उसका नौकर है, वो उस काम ही के लिए है वो, और अगर नहीं है खादिम है कोई ऐसा जो खुशी से खिदमत कर रहा है वो खुश होगा खिदमत लेने से तो भी वहां पर इजाजत है। बाकी फी नफ्सी सवाल की इजाजत नहीं, सवाल से बचने का एहतमाम होना चाहिए, ये क्या है वो क्या है वो कैसा है कैसा, हाँ जो अपनी जरूरत से मुताल्लिक सवाल है वो पूछने से पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि जब तक सवाल नहीं किया जाएगा जवाब कहां से मिलेगा। हर पूजा जहां पे सवाल होगा जवाब आ जा रहा हो, जवाब तो वहीं होगा। हुजूर ने फरमाया इन्नमा शिफाउल अय्यी अस्सुआल,
नाबीनेपन का इलाज, दीन में नाबीनेपन का जो इलाज है वो तो सवाल करना है। यहूदियों ने फरमाया, पूछोगे तो पता चलेगा, वरना कैसे पता चलेगा, पूछ पूछ के चलना उलमा से। तो अपनी जरूरत के बकदर चीज पूछना। वह इज़ाअतिल माल, अल्लाह ने फरमाया कि माल को जाये करना, इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। हम जिस मुल्क में रहते हैं वहां की खसूसियत है ज़िया, वेस्ट करना, जाये कर देना। चीज जरूरत की है और चीजों और जरूरत बहुत दिनों तक चल सकती है, लेकिन नहीं किसान। उलमा ने फरमाया कि माल की इजाज़ जो है ना वो किल्लत शुक्र को बताती है कि शाकिर नहीं है बंदा ये, और शुक्र फराइज में से है। जैसे सबर फर्ज है ना इस्लाम में, ऐसे शुक्र भी फर्ज है इस्लाम में। तो माल जाये करने वाला शाकिर कहां से हो सकता है? और शैतान ने असलन ये अल्लाह ताला से वादा किया हुआ है, चैलेंज किया हुआ है अल्लाह ताला को कि वही बनी आदम को असलन ये है कि शाकिर रहने नहीं दूंगा, इतनी कोशिश कर डालूंगा कि वो आपके शुक्रगुजार न रहे बल्कि शिकायत करने वाले हो जाएं आपकी, ऐसा कर दिया, ऐसा वैसा कर दिया, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। कभी अल्लाह की नेमतों का, मेहरबानियों का जिक्र ही नहीं, कभी उनका एहसास नहीं, कभी उन पर शुक्रिया नहीं। और जो अल्लाह ताला अच्छी अता फरमा दे उसकी कदर नहीं, फजूल खर्ची, इसराफ। जैसे बखील होना बुरा है ना, ऐसे माल जाये करना और फजूल खर्ची करना उलमा ने लिखा है कि उससे ज्यादा बुरा है। और आमतौर पर बुखल को तो आदमी बुरा समझता है, फजूल खर्ची को बुरा नहीं समझता, क्योंकि बुखल करने से दुनिया वाले भी हकीर समझते हैं उसको, अरे कंजूस मक्खी चूस। तो ऐसा आदमी अपनी जिल्लत चूंकि उसमें महसूस करता है तो वो खुद भी उससे बचना चाहता है, महसूस नहीं होने देता कि मैं बहुत बकील हूं। लेकिन फजूल खर्च की तारीफ होती है, अबे क्या उड़ा दिया उसने, ऐसे पटाखे उड़ा दिए, ऐसी लाइटें जला दी, ऐसे ये कर दिया, वैसा ऐसी दावत कर दी, ऐसा इंतजाम कर दिया, उसने तो ऐसा किया, फजूल खर्ची। और ये अल्लाह ताला की नियामत को नियामत के साथ में ज्यादती है, और अल्लाह ताला के हुक्म के साथ में ज्यादती है। असल इसराफ की तारीफ है एतदाल से, बैलेंस से हट जाना, अनबैलेंस कर देना किसी भी काम को, वो इसराफ में आता है। कमी में जाओ या ज्यादती में जाओ, वो इसराफ आएगा। वल्लाहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह पाक मुसरिफीन से मोहब्बत नहीं फरमाते, उसी को मुबज़्ज़िर भी कहते हैं। इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख्वान शयातीन, जो फजूल खर्ची करने वाले हैं वो शैतान के भाई होते हैं। वकाना शैतान लिरब्बिही कफूरा, और शैतान अपने रब का नाशुकरा है, इसलिए फजूल खर्ची करने वाला नाशुकरा है, और नाशुकरा नाशुकरे का भाई होता है। लिहाजा ये फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। खाने में फजूल खर्ची, पहनने में फजूल खर्ची, चीजों में फजूल खर्ची, इसराफ। अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, काना युअज़्ज़िमु निअमत व इन दक्कत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की नियमतों की अजमत फरमाते थे और बहुत इज्जत फरमाते थे, उसकी कदर फरमाते थे, चाहे वो मामूली क्यों ना हो। खाना पूरा खा लेना बर्तन में से, दस्तरखान पे कोई चीज गिर गई तो वो भी समेट लेना, लोग क्या समझेंगे इस ख्याल में नहीं रहना। कपड़ों के मामले में अभी पुराने कपड़े जैसे के वैसे हैं, ये एक तरफ गार्बेज में थैले में रखे हुए, नए कपड़े आ गए। और ये ज्यादातर औरतों में हमसे भी ज्यादा है, औरतों का प्रॉब्लम ये है कि बस सेल पे ये चीज आई है जाना चाहिए, और शादी में बस एक मरतबा पहन लिया था वो तो सारे लोग बोलेंगे कि वो तो मैं पहन चुकी थी पहली दावत में, अब ये नहीं होने का। वो यहां से वहां तक अलमारियां की अलमारियां भरी हुई है। अब ये औरतों का लंबा है मजमून, सुनते पढ़ लो आप लोग।